फ्रेंड का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बात करेंगे न्यू एडिट के बारे में। तो सबसे पहले आपने अगर हमारे चैनल पर नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पर क्लिक कर दो, क्योंकि मैं जब भी कोई नया वीडियो पोस्ट करूँगा सबसे पहले आपके पास पहुँच जाएगा। तो चलो ज़्यादा टाइम बर्बाद ना करके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का वीडियो का टॉपिक है काइनमास्टर के बारे में। तो काइनमास्टर एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसके अंदर भाई सब कुछ एडिट होता है, सब कुछ भाई एकदम ओपी लेवल का एडिट होता है इसमें। तो भाई जो लोग स्टेटस वीडियो इससे एडिट करते हैं, जो नया सीख रहे हो अभी काइनमास्टर यूज़ करना, तो एक बात सबसे दिक्कत आती है, जो वीडियो एडिट करने के बाद उसको साउंड ना लास्ट में एकदम स्लो हो जाता है। तो भाई उस साउंड को ठीक कैसे करेंगे, आज का वीडियो का टॉपिक है उस साउंड को ठीक कैसे करेंगे। एकदम सेम फर्स्ट से लास्ट तक एक तरफ ही भाई जैसा साउंड है एकदम बिल्कुल ऐसा ही होगा। तो उसके लिए आपको एक सेटिंग करना पड़ेगा। तो सबसे पहले एक बार मैं मेरा वीडियो में यूज़ करके दिखा देता हूँ। चलो, तो मेरा एक वीडियो ले लिया, इसका ये अब देखो मैं लास्ट में साउंड कैसा स्लो आएगा, पहले देखो। सालों में हूँ देखती हो मुझे, देखती हो जहाँ। तो लास्ट में देखा क्या दिक्कत आया, साउंड एकदम स्लो हो गया। तो इसको ठीक करने के लिए एक सेटिंग करना पड़ेगा। देखो ये वाला ऑप्शन में जाओ, ये ऑफ कर दो, बस हो गया पूरा एकदम। फिर से हो मुझे देखती हो जहाँ। देखो एकदम क्लियर साउंड आ गया इस बार। तो भाई आज के वीडियो बस इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। और आपने अगर हमारे चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और वीडियो को अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना। तब तक के लिए बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।